ये संदेश सब तक पहुंचा दीजिए। कुछ वक्त के लिए यात्राएं मत कीजिए। जहां हैं, जिस जगह हैं, वहीं ठहर जाइए। पहाड़ इन दिनों यात्राओं के लिए तैयार नहीं है। मुश्किल समय चल रहा है यहाँ। कोई यात्री कहीं फंसा है, उसकी मदद कीजिए। किसी को खाना खिला दीजिए, किसी को पनाह दीजिए। आपसे जो बन पड़ता है इस वक्त वो कीजिए। इस वक्त हर इंसान को इंसानियत दिखाने की जरूरत है।